एक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग का टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अब्दुल मोहिद है और मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट है। टाइपिंग का पहला टेस्ट है। बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बता दें कि डेस्कटॉप क्या चीज़ है। डेस्कटॉप जो हमारे कंप्यूटर का जो मेन होता है। यस, कंप्यूटर की होम होम स्क्रीन स्क्रीन। डेस्कटॉप कहलाती है। ठीक है बेटा, आप टाइपिंग करना स्टार्ट कर दें। आप नॉर्मल पर लिखेंगे। ओहो बेटा, ये है 28 वर्ड पर मिनट। 28 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपके नंबर पासिंग मार्किंग तक नहीं पहुँचे। 30 से ऊपर वाला बच्चा पास है। खैर चले, ठीक है।